मुल्तान में सैलाब के बाइस बनाए जाने वाले फ्लड रिलीफ कैंप्स में वॉशरूम की अदम सहूलियात के सबब ख़वातीन को शदीद मुश्किलात का सामना है। फ्लड कैंप्स में मौजूद ख़वातीन का कहना है कि वॉशरूम की सहूलत दस्तयाब ना होने पर इन्हें जिस्मानी और जहनी तौर पर अजियत का सामना है। मुतासरा ख़वातीन के मुताबिक खुले आसमान तले मर्दों की मौजूदगी में गैर मयारी वॉशरूम काबिल इस्तेमाल नहीं। दूसरी जानिब इंतज़ामिया का मौक़िफ़ है कि पोर्टेबल वॉशरूम्स 1-2 दिन तक इस कैंप में पहुँचा दिए जाएंगे। वाज़ेह रहे कि दरियाए चनाब का सैलाबी रेला मुल्तान डिवीज़न की हदूद में पहुँच गया है। पानी के बढ़ते हुए मुसलसल बहाव के बायस मज़ीद दर्जनों बस्तियाँ ज़ेरे आब आ गई हैं। कमिश्नर मुल्तान के मुताबिक सिर्फ मुल्तान में सैलाब से 4 लाख अफराद मुतासर हुए हैं, जिनमें 2 लाख ख़वातीन शामिल हैं। मुतासर अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है।